एक दिन एक बड़ा प्यारा तोता और उसका नन्हा बच्चा फैसला करते हैं कि वो अपना एक खूबसूरत सा घर बनाएंगे। दोनों ने दूर दूर से जाकर बर्फ के बड़े बड़े टुकड़े जमा किए। वो बर्फ को जोड़ जोड़ कर दिन रात मेहनत से एक खूबसूरत और ठंडा सा घर बनाने लगे। कुछ ही दिनों में उनका बर्फ का महल तैयार हो गया। फिर दोनों तोते घर के अंदर बैठकर मजे से ठंडी ठंडी कुल्फी खाने लगे। कुल्फी पार्टी हो रही थी, मौसीकी चल रही थी और दोनों हंस हंस कर मस्ती कर रहे थे। अगले दिन दोनों तोते खुश होकर सिरो तफरी के लिए बाहर निकल गए। तभी एक शरारती बंदर वहां आ निकला। बंदर के हाथ में एक फायर स्प्रे था। इसने तोतों का बर्फ का खूबसूरत घर देखा। हसद में आकर फायर स्प्रे चलाया और पूरा घर पिघला कर तबाह कर दिया। जब तोते वापस आए तो उनकी आंखों के सामने उनका प्यारा घर पानी बन चुका था। दोनों तोते बैठकर रोने लगे। इतना कुछ हो गया मगर आपने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।